आज हम करेंगे हमारी डब के अंडे की कैंडलिंग। पहले कबूतरों को दाना पानी देके तो कल बजीज की ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखने के बाद मैंने सोचा क्यों ना हमारी डब का अंडा भी चेक किया जाए। तो मेरे हिसाब से 14 से 15 दिन हो गए हैं इन अंडे को, बट अभी तक बच्चा नहीं निकला। वैसे 13 दिन में निकल जाता है, तो फिर कैंडलिंग के बाद ही पता चलेगा। फिर अंडे को केज से निकाल के मैं आता हूँ घर के अंदर, फिर मोबाइल की टॉर्च ऑन करके अंडे को मोबाइल के ऊपर रखता हूँ। तो इसमें बच्चा बना तो था, बट शायद मर गया है। चलो 1-2 दिन और सब्र कर लेते हैं, अंडे को वापस रखे बाकी हमारी जावा ने दूसरा अंडा दिया है या नहीं। कुछ दिन के बाद ये भी कंफर्म हो जाएगा। फिर दोनों केजिस का दाना पानी चेंज कर देता हूँ।